द रिंगिंग रॉक्स पेंसिल्वेनिया की एक ऐसी रहस्यमयी जगह है जहाँ के पत्थर पर कुछ मारने से म्यूजिक जैसी आवाज करते हैं। जी हाँ दोस्त, पेंसिल्वेनिया की पहाड़ी के टॉप पर कुछ ऐसे पत्थर पाए जाते हैं जहाँ के पत्थर नॉर्मल पत्थरों से बिल्कुल अलग हैं, क्योंकि जब भी इन पत्थरों पर कुछ मारा जाता है तो यह कुछ अजीब सी म्यूजिक जैसी आवाज करते हैं। यह पत्थर यहाँ कैसे आए यह कोई नहीं जानता, क्योंकि यहाँ आसपास कोई ऊंचा टीला नहीं जहाँ से यह पत्थर आकर गिरे हों। इन पत्थरों को द रिंगिंग रॉक्स नाम दिया गया है और इसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। और भी इसी तरह के अजीबोगरीब वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए फैक्ट रिसर्च।